Namaste. Thank you so much for tuning into my channel. I'm Juhi Kapoor, your yoga and nutrition coach. आज के वीडियो में हम बात करने वाले हैं स्नोरिंग के ऊपर। स्नोरिंग एक ऐसी समस्या है जो काफी लोगों में पाई जाती है आजकल और इसके कई कारण हैं। The current lifestyle is one of the biggest reasons. Late night watching of TV or news series. In fact, अगर बहुत ज्यादा रात को हैवी खाना भी खा लें तो भी स्नोरिंग हो सकती है। बहुत स्ट्रेस या एंजाइटी लेवल्स बढ़ने की वजह से कई बार स्नोरिंग की प्रॉब्लम होती है। उसके अलावा ओबेसिटी, बहुत ज़्यादा वेट गेन हो गया, टायर्डनेस है, ठीक से नींद नहीं आ पा रही, या स्मोकिंग और अल्कोहल जैसी बैड हैबिट्स की वजह से भी स्नोरिंग की प्रॉब्लम काफ़ी लोगों में प्रिवेलेंट होती जा रही है। तो इस प्रॉब्लम से रिलीफ पाने के लिए आज के वीडियो में हम सीखेंगे 3 ऐसी योगिक टेक्निक्स जो आपको बहुत जल्द और बहुत इफेक्टिव तरीके से स्नोरिंग से राहत दे सकेगी। चलिए शुरू करते हैं। हमारी पहली टेक्निक जो हम सीखने जा रहे हैं ये है आदि मुद्रा। करना कैसे है? सबसे पहले अपनी हथेली के ऊपर इस तरह से आपने अंगूठे को रख लेना है। अंगूठे का जो टिप है वो बिल्कुल आपके लिटिल फिंगर के बेस पे आ जाएगा और बाकी की जो फिंगर्स हैं उसे आप कर्ल कर लेंगे अंगूठे के ऊपर। तो ये तो आपने फिस्ट बना ली, मुट्ठी बना ली, अंगूठा अंदर रख के। अब इस फिस्ट को आपने नी कैप्स पे प्लेस कर लेना है। आंखें बंद रखेंगे, शोल्डर्स बिल्कुल रिलैक्स, एकदम कंफर्टेबली आप इस मुद्रा के साथ तकरीबन 10 से 15 मिनट आप स्पेंड करेंगे। नॉर्मल ब्रीदिंग कर सकते हैं बिल्कुल। ये मुद्रा सिर्फ स्नोरिंग के लिए ही नहीं, वैसे इसके और बहुत सारे फायदे हैं। इनफैक्ट इट्स वेरी गुड फॉर बिल्डिंग डिटर्मिनेशन, एंगर, एंजाइटी, स्ट्रेस को और अपने टीयर्स को, कोई भी इमोशंस अगर बहुत ज्यादा आ रहे हैं तो उन्हें कंट्रोल करने में भी ये मुद्रा काफी हेल्पफुल होती है। बट इट्स वेरी वेल नोन फॉर स्नोरिंग। तो स्नोरिंग के लिए डेफिनेटली ये वन ऑफ द बेस्ट मुद्राज है और ये आपको बहुत इमीडिएटली विद इन अ कपल ऑफ डेज ही आप चेंजेस देखेंगे अपने स्नोरिंग पैटर्न में। तो आदि मुद्रा हमारी पहली टेक्निक। जो दूसरी टेक्निक हम सीखने जा रहे हैं वो है ओम चांटिंग। तो अब आप सोच रहे होंगे कि ओम चांटिंग का स्नोरिंग से क्या लेना देना। जब हम ओम शब्द का उच्चारण करते हैं हम एक्सहेलेशन कर रहे होते हैं। सो हम इनहेल करने के बाद ओम शब्द को जितना लंबा चांट करेंगे उतना लंबा हमारा एक्सहेलेशन होगा, उतना लंबा हम सांस को शरीर से छोड़ पाएंगे और जितना लंबा आपका एक्सहेलेशन होगा उतना ही अच्छा आपका नेक्स्ट इनहेलेशन होगा। सो एक्सहेलेशन इज अ की टू गुड इनहेलेशन। जितना अच्छा आप एक्सहेल करेंगे उतना ही अच्छा आप इनहेल करेंगे। तो ओम चांटिंग करने के वैसे तो कई तरीके हैं। कई लोग आ उ म का सेपरेट उच्चारण भी करते हैं, बट मैं आपको सिंपल सी टेक्निक बता रही हूँ। आप अ उ म को कंबाइन करके एक ही सांस में आपको उसे चांट करना है। तो शुरू करते हैं, मैं आपको दिखाती हूँ कैसे करना है। इनहेल करेंगे, एक लंबी सांस भरेंगे, तो इस तरह से आप ओम चांटिंग कर सकते हैं। 11 से 21 राउंड आप प्रैक्टिस कर सकते हैं ऑन अ डेली बेसिस। और ओम चांटिंग सिर्फ आपको स्नोरिंग में ही नहीं, फॉर अ गुड स्लीप भी बहुत ज़रूरी है। अगर आप रेगुलरली एवरी डे ओम चांटिंग करेंगे तो आप अपने मूड स्विंग्स, स्ट्रेस, एंजाइटी लेवल्स, डाइजेस्टिव सिस्टम, इन सब चीज़ों में आप एक बहुत बेहतर बदलाव देखेंगे। अगर आप चाहें और अगर आपके पास समय की कमी है तो आप आदि मुद्रा के साथ ही ओम चांटिंग कर सकते हैं। तो इस तरह से आपने 2 टेक्निक्स भी कर ली और आपका समय भी बच जाएगा। अब जो थर्ड टेक्निक हम सीखने जा रहे हैं वो है मत्स्यासन। हम एक सिंपल फिश पोज सीखने वाले हैं विद द हेल्प ऑफ अ बोल्स्टर और पिलो। तो आप एक पिलो या लंबा सा बोल्स्टर ले लीजिए। ये मेरा योगा बोल्स्टर है। इस बोल्स्टर को हम ऐसे वर्टिकल पोजीशन में रख लेंगे मैट पे और आपने अपनी लेग्स को सुखासन में ही रखना है, बिल्कुल क्रॉस लेग बैठना है आपने और पीछे हिप्स के बिल्कुल नजदीक इसको इस तरह से बोल्स्टर को टिका लीजिए और आराम से आप ना पूरा अपर बॉडी बोल्स्टर पे रख दीजिए। तो अब इससे क्या होगा, आपकी जो पूरी रेस्पिरेटरी अपैरेटस है, राइट फ्रॉम योर डायफ्राम टिल योर क्लैविकल,
सब कुछ बिल्कुल ओपन हो गई है, और ये क्योंकि ओपन हो गई है तो अब आप बहुत अच्छी तरह से सांस ले पाएंगे। अपने आर्म्स को आप फोल्ड कर लीजिए और बिल्कुल अपने हेड के पीछे आप एल्बो टू एल्बो इंटरलॉक करके इस तरह से रख दीजिए। बस इसमें आप आंखें बंद करके डीप इनहेल, स्लो एक्सहेल कर सकते हैं। अभी हमने जो आसन किया मत्स्यासन, इससे आपकी पूरी जो रेस्पिरेटरी अपैरेटस है, सारी जो रेस्पिरेटरी मसल्स हैं, साथ ही में लंग्स, छाती, सब चीजों को स्पेस मिलता है और अच्छी तरह से जब ब्रीदिंग होने लगती है तो ऑटोमेटिकली स्नोरिंग की प्रॉब्लम से काफी रिलीफ मिलता है। तो आज हमने 3 टेक्निक सीखी स्नोरिंग के लिए। एक हमने मुद्रा सीखी, आदि मुद्रा, एक हमने सीखा प्राणायाम ओम चांटिंग के साथ, और एक हमने सीखा मत्स्यासन जो कि एक है आसन। आई होप आपको मेरा ये वीडियो पसंद आया होगा। ऐसे कई वीडियोस लेके मैं आती रहूंगी एंड कमेंट सेक्शन में जरूर बताइएगा कि क्या एस्पेक्ट्स आप चाहते हैं मैं कवर करूं अपने अगले वीडियो में। डोंट फॉरगेट टू लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब। नमस्ते, ग्रैटिट्यूड एंड ब्लेसिंग।